वालेकुम। कैसे हो? वेलकम बैक मेजरमेंट किचन। अभी हम लोग थोड़ा अभी बाहर हम जा रहे लोग हैं, शॉपिंग करने जा रहे हैं बाहर मॉल में। मॉल में थोड़ा राउंड मनार मारेंगे। मॉल जा रहे हैं, तो आप लोग भी हमारे साथ आओ इंशाल्लाह देखते हैं और नीचे क्या होता है। इंशाल्लाह आपको पूरा मनार मॉल की शेयर कराएंगे। और आपको हमारे वीडियो कैसे लगते हैं उसको लाइक करो, सब्सक्राइब शेयर करो और सब सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब करना मत भूलो, अच्छे से करो प्लीज़। हम लोग पहले एक काम करेंगे। जो टायर मेरा अभी पंचर हुआ था, तो टायर मैंने अभी चेंज किया गाड़ी का। वो टायर अभी हम लोग थोड़ी हवा भरा के फिर यहाँ से बच्चे को वापस हम लोग आके कलेक्ट करेंगे। पहले हम लोग जाके टायर में थोड़ा हवा कमती है, क्योंकि बहुत टाइम से वो टायर पड़ा हुआ था तो लगाया, तो अभी थोड़ी उसमें हवा थोड़ी ज़्यादा कम है। ऐसे चलाना अच्छा नहीं है, तो मैंने बोला चलो पहले टायर की हवा भर के आते हैं, फिर बाद में फिर बच्चों को ले जाते हैं। वहाँ तक बच्चे लोग तैयार हो जाएंगे, उसके बाद हम लोग चलेंगे इंशाल्लाह। हमारी गाड़ी का टायर पंचर हो गया है। सामने हॉस्पिटल है, हमारे घर के सामने बड़ी हॉस्पिटल है, हॉस्पिटल। इसके अंदर से निकाल पड़ गया। लग गया अभी टायर बना लगे, इसमें टायर लगाने पड़ेगी। दूसरा टायर नया बाहर जाके लगाना पड़ेगा। अभी तो इसे शॉप पे जाके अभी टायर भर के नया टायर लगाने पड़ेगा। केयरफोर में ये केयरफोर है पूरा रिजनेबल और एक अच्छा एक यहाँ पर हम लोग शॉपिंग करते हैं। महीने में एक आध बार आके अच्छी सी शॉपिंग करके चले जाते हैं हम लोग। थोड़ा सा इधर सब घर का सिंगल सामान पूरा, वगैरह। इधर सब बास्केट दो बैठे अभी हम लोग ये केयरफोर में आ गए हैं। देखते हैं अभी थोड़ा शॉपिंग वॉपिंग करते हैं, कुछ पसंद आता है तो कुछ लेते हैं। ऐसे थोड़ा सा टाइम पास करना आता है। इंशाल्लाह देखो क्या देखते हैं, क्या क्या मिलता है। देखो मैडम झूले खा रहे मैडम, ठीक है झूले। पब्लिक होगा मत करियो। सब वेजिटेरियन है। कटिंग करे हुए थे।
रेडीमेड करके खाना पूरा डालने का रेडीमेड कटिंग सब क्लीन करके पैक कर डायरेक्ट कुक करने को